بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فتنزل عليهم الملائكة ولا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. إيمان کی اصل لذت کی استقامت ہے. استقامت ہی سے ایمان معتبر اور مقیم ہوتا ہے. آزمائشوں کے وقت استقامت زیادہ مطلوب ہے اور سچا مومن کبھی گھبراتا نہیں اور گھبرا کر اپنے ایمان کو کمزور اور ضعیف نہیں کرتا. یہ بہت بنیادی باتیں ہیں، اصولی باتیں ہیں. قرآن و حدیث میں اس کو بہت مضبوط طریقے پر سمجھایا. ایک صحابی رسول نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر صرف ایک بات کی درخواست کی، قل لی قولاً، اے رسول اللہ ایک بات ارشاد فرمائیے کہ میں آپ کے بعد کسی سے کوئی چیز نہ پوچھوں. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات فرمائی: قل آمنت باللہ ثم استقم. تو یہ کہے کہ میں اللہ کو ایمان لایا ہوں، یہ کہنے کے بعد اس پر تو جم جاؤ. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استقامت کی دعوت دی، استقامت کی اہمیت بتائی. اللہ جل جلالہ ومن والہ بھی یہ فرماتے ہیں: ان الذین قالوا ربنا اللہ، وہ لوگ جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اسی بات پر جمع رہے. دیکھو، یہ ربون اللہ بول دینا بہت آسان، لیکن یہ سوال اور یہ رب کی جو بات ہے اتنی اہم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عالم ارواح میں بھی یہی سوال کیا: الست بربکم. اور انسان جب قبر میں جائے گا تو بھی یہی سوال ہوگا: مر ربکم، تمہارا رب کون. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے روحوں کو جوڑ کر بھی یہی سوال کیا: الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں. تو ہم نے وہاں پر بلا کہا: جی ہاں اللہ، آپ ہی ہمارے رب ہیں. اب ہم نے اللہ کے سامنے تو اس بات کا اقرار کر دیا، باقی اللہ تبارک و تعالیٰ یہ پوری زندگی ہمیں عطا کیے ہیں تاکہ ہم کو جانچیں اور ہم کو دیکھیں، ہم کو پڑھیں کہ ہم نے جو اقرار کیا ہے اس پر ہم جمے ہوئے ہیں یا ہم اس پہ ہٹے ہوئے ہیں. بات سمجھ گئے. تو پوری زندگی ہماری ہے اس سوال کے لیے، ایک آزمائش ہے، ایک امتحان کا میدان. اب کامیابی اس کی قبر میں ہوگی، وہاں جب مرحبا کو پوچھا جائے گا تو جو بندہ اس یقین کے ساتھ زندگی گزارا ہوگا وہی وہاں جواب دے سکے گا. ورنہ جواب بولنے کو تو چھوٹے بچے کو بھی بلکہ طوطے کو بھی یاد کرا دیا جائے رب اللہ، اللہ ہمارا رب ہے، وہ یہاں کہہ نہیں سکتا ہے، باقی آخرت میں
यहाँ से आँख बंद होने के बाद जो हमारी जिंदगी जैसी गुजरी होगी उसी तरीके से वहाँ पर मामला जो हो। तो इसलिए हमें इस वक्त सबसे ज़्यादा हजरत अम्बिया इकराम और हजरत साहबा रिज़वान मजमईन के हालात ज़िंदगी वो वाक़ात को बार बार पढ़ने उसका मुजाहरा करने उसको अपनी ज़िंदगियों में लाने का है। ये ज़माना इस वक्त अब जिस दौर से हम गुजर रहे हैं फूलों के बिस्तरों पर सोने का नहीं है, ये कांटों के ये राहों पर चलने का। इसलिए पहली बार जहनों से निकाल दें, अरबी में कहते हैं खुद हूँ बिल मौती हत्ता यरता बिल हुम्मा, कि उसको मौत पर राजी करो ताकि वो बीमारी के लिए तैयार हो। तो इसलिए अंजाम को हम साफ साफ सामने रखें। इंसान उसकी ज़िंदगी से ज़्यादा जी नहीं सकता, उसकी मौत जो मुतय्यन है उससे बढ़कर वो उससे पहले मर नहीं सकता। इन दो बातों को ध्यान में रख लें, जो ज़िंदगी अल्लाह ने इसके लिए मुकद्दर फरमाई है उससे ज़्यादा जी नहीं सकता, और जो मरने का वक्त इसके लिए अल्लाह ने मुकद्दर फरमाया है उससे पहले मर नहीं सकता। तो ये चीज़ें अटल हैं, ये हकीकत है। तो मौत बरहक है, बर वक्त है, मौत बरहक भी है, आएगी सबको आएगी, किसी को नहीं छोड़ेगी, कुल्लू नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत, तो बरहक है। और मौत बर वक्त भी है, अपने वक्त पर ही आएगी। राजा अजलहुम ला यस्तअखिरून साअतन वला यस्तअखिरून, एक लहजा भी आगे पीछे नहीं, ये बर वक्त भी है। इसीलिए इसको जहन में अच्छी तरीके से बिठा दें और घबराएंगी मौत से, घबराना ये ईमान वालों की शान नहीं है। देखो तकलीफ तंगी एक अलग चीज़ है और दिल की घबराहट एक अलग चीज़ है। हज़रत अम्बिया अलैहिस्सलाम पर भी तकलीफें आई, तंगियाँ आई, अजियतें आई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया उज़ी तो फिल्ला, मुझे अल्लाह के राह में इतना सताया गया, इतनी तकलीफ दी गई, मुझसे पहले किसी को नहीं दी गई, मुझे इतना डराया गया कि मुझसे पहले किसी को उतना नहीं डराया। बदन पर कोई तकलीफ आए, चोट आए, जख्म आए, दर्द है, बीमारी है, तो इंसान को तकलीफ होती है, ये तो बात एक है, लेकिन इंसान का दिल घबरा जाए ये ईमान वाले के अंदर ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। हजरत साहबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम ये कामयाबी का राज यही था, वो घबराते नहीं थे। इस वक्त बहुत ज़्यादा इस चीज़ की ज़रूरत है कि हम हयातुल साहबा को, हिकायातुल साहबा को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें, इंशाल्लाह पढ़ेंगे, और घरों में बजाएं इधर उधर की इरान दौरान की तबसरे तस्तरे, इन चीज़ों के इसमें अपने वक्त को ज़ाया करने के हम बैठकर अपने घर वालों को, अहलो याल को ऐसे वाकयात सुनाए, उनके सामने पूरे एहतमाम के साथ हम भी बैठें, हजरत साहबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के वाकयात को बार बार दोहराए और पूरी तवज्जो के साथ अल्लाह की तरफ मुतवज्जो होकर दुआएं करते हुए कि अल्लाह जिनकी ज़िंदगियों का कुछ हिस्सा हमें भी नसीब हो। अगर हमने ये चीज़ आज से हमारे घर में शुरू कर की तो इंशाल्लाह हमारे बच्चे लायानी में, बेकार की चीज़ों में, नाफरमानी में नहीं पड़ेंगे। जब इन चीज़ों में मसरूफ़ हो जाएंगे तो खुद से खुद खुद बखुद उनके हाथों से ये मोबाइल की मुसीबतें निकलेंगी और वो टिकटॉक भी, पबजी भी, ये सब छोड़ेंगे और हजरत साहबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन इनकी सीरत को अपनाएंगे और इनकी ज़िंदगियाँ इंशाअल्लाह ताला क़यामत होगी। इसलिए इसका माहौल हम बनाएंगे, साहबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के वाक़यात को कसरत से पढ़ना। हजरत अम्बिया अलैहिस्सलाम का दर्जा तो बहुत बड़ा है, तो वो नबी हैं, दूसरे जो होते हैं उम्र नहीं होते हैं, कोई कह सकता है कि तो अल्लाह के नबी थे, उनका मकाम और दबा तो वो था, हम वहाँ कैसे पहुँच सकते हैं, एक बात हो सकती है, लेकिन हजरत साहबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन तो वो उम्मती थे,
और हम भी उम्मत ही, तो यहाँ हमारे लिए कोई उजर बाकी नहीं है। इसीलिए हजरत मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत साहब रिज़वानुल्लाह अलैहि मजमईन के हालात को बड़ी तफसील के साथ जमा किया हयातुस सहाबा नामी किताब में। उनके ज़िंदगी के हर गोशे को उसमें जमा किया और बड़ी मशहूर किताब उन्होंने हयातुस सहाबा के नाम से ली। इस वक्त इन चीज़ों से दोहराने की ज़रूरत। तो सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम इस्तेक़ामत के पहाड़ थे। अल्लाह जल्ले जलालुहु व मनवालुहु इस बार आयत के पाठ में जो फरमा रहे हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा लक़ीतुम फ़ियतन, और ईमान वालों जब तुम्हारा किसी, आज की ज़ुबान में मद्दे मुकाबिल से दुश्मन से तुम्हारा मुकाबला हो, तो दो बातें हैं, एक है तज़बुदू जमे रहो डटे रहो साबित कदम रहो, और दूसरी बात है वज़्कुरुल्लाह कसीरा अल्लाह को कसरत से याद करो। और उसका अंजाम भी अल्लाह ताला ने फरमा दिया लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम फलायाब हो जाओ कामयाब हो जाओ। आज हम कामयाबी चाहते नहीं चाहते भाई बोलो, जिंदगी के जिस शोबे में भी हमसे कोई पूछते हैं पास होना की फेल होना की क्या बोलेंगे, उससे बड़ा नफा होना की नुकसान होना की अल्लाह सेहत होना की बीमारी होना की इज्जत होना की जिल्लत होना की सब कामयाबी ही चाहते हैं। तो एक है हम अपनी तरफ से सोचें, हम अपनी तरफ से चाहें, एक है हमारा रब खुद हमको बताए और हमको खुद समझाए, उसका तरीका खुद अल्लाह तबारक व तआला हमको बताए। ये दो बातें हैं, एक साबित कदम रहना और कसरत से अल्लाह को याद करना। आज के जो हालात हैं वो एक जंगी हालात है, जंग काय की है, हाँ ये है नजरियात की जंग चल रही है, अच्छा हकों बातिल की एक जंग चल रही है, बिल्कुल ये जंग ही है जो इस वक्त चल रही है। एक तरफ हक है एक तरफ बातिल है, एक तरफ ईमान वाले हैं एक तरफ, तो ये जो जंग है इस वक्त जो चल रही है इसमें हमको कामयाबी पाना है तो अल्लाह ने उसका खुद इलाज बता दिया है कि फ़ज़बुतू दीन पर हमको जमना है, तो इसका इलाज ही यही है कि हम दीन पर जमें और मजबूत हो जाए। और यह है कि हर मौके पर अल्लाह को याद करते रहें उठते बैठते चलते फिरते। ये जब बात आएगी तो हम ज़ाकिरी में हो जाएंगे तो गाफिलीन से निकल जाएंगे, गाफिलीन से निकलेंगे तो हम जानवरों से बेहतर बन जाएंगे, जानवरों से बेहतर बनेंगे तो इंशाल्लाह हम इंसानों पर फतेहयाब हो जाएंगे। मैं ये उल्टी तरतीब इसलिए बता रहा हूँ कि अल्लाह ने खुद फरमाया उलाई का कल नाम, ये जानवरों जैसे हैं नहीं नहीं बल्कि बलहु मजल, ये जानवरों से भी गए गुजरे हैं, कौन है उलाई का हुमुल गाफिलून फरमाए, ये गाफिल लोग, तो ये गाफिल लोग जानवरों से भी बदतर हैं अल्लाह ने फरमाया, तो हम जानवरों से भी बदतर हों कितनी बड़ी बात है, ये अल्लाह तबारक व तआला किस बुनियाद पर फरमा रहे हैं, गफलत की बुनियाद पर फरमा। तो गाफिलीन में से निकलना है सबसे पहली बात यह, तो वरना हम जानवरों से भी बदतर हो जाएंगे, और फिर जानवर से बदतर होंगे तो फिर हमारा मकाम ही क्या रहेगा, तो इसलिए पहले इससे निकलना है। तो गफलत से निकलेंगे तो धीरे धीरे कोशिश करके हम ज़ाकिरीन में शामिल होंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया जिक्र करने वाले और अल्लाह का जिक्र ना करने वाले की मिसाल कैसी है, कैसी है मसलुल लदी यज़कुर रब्बहु वल्लदी ला यज़कुर रब्बहु मसलुल हय्यी वल मय्यित, मिसाल उस शख्स की जो अल्लाह का जिक्र करता है और उसकी जो अल्लाह का जिक्र नहीं करता, जिंदे और मुर्दे किसी है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अब जिक्र नहीं करेंगे तो हम मुर्दे हो, अब जब हम मुर्दे हैं तो दूसरी कौमें बज़ाहिर जिंदी हैं, तो हमको क्या करेंगी खत्म कर देंगे।
तो इसलिए मुर्दे बनकर नहीं रहना है, माफी के में नहीं रहना है, इंशाल्लाह इससे हम हमको निकलना है। अब अल्लाह जल्ले जलालुहु ने जो हमें तरीका बताया है उस पर हमको आना है। तो दीन पर साबित कदम रहना और कसरत से अल्लाह को याद करना। कसरत से माना जिस वक्त जो अल्लाह का हुक्म है उसको बजा लाना, इसमें गफलत नहीं बरतना, इसकी इब्तिदा पंजगाना नमाज से है, यहाँ से शुरू करना। और हमारी फजर की नमाज मस्जिद में जमात के साथ अदा होती है क्या, सबसे पहला यही मेयार है और सबसे पहला यही आला है हमको परखने के लिए। हम बड़ी बातें कर लें, ये कर लें, वो कर लें, ऐसा कपड़ा पहन लें, सब बराबर। हमारी फजर की नमाज मस्जिद में जमात के साथ अदा हो रही है क्या, हजर में भी सफर में भी, इमाम रहे तो भी मुक्तदी रहे तो भी, हर हाल में बीमार रहे सेहतमंद रहे हर हाल में भी, ये चीज हमसे अदा हो रही है क्या। हमारे महल्ले पूरे के पूरे ईमान वालों के हैं और मस्जिदें खाली हैं, मस्जिदों में वैरानी छाई हुई है, तो फिर हम जिंदे कहाँ हुए। इस चीज की जरूरत है हमारे अंदर लाने। तो हालात आते हैं, आजमाइशें आती हैं, सब पर आई हैं जी। हजरत साहब रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की जिंदगी देख लो, किस तरीके से उनको आपके अंगारों पर डाला जा रहा था, तपती हुई रेत पे घसीटा जा रहा था, सीने में पत्थर की चट्टान रखी जा रही थी, मशके बांध कर पीटा जा रहा था। एक वाकया हजरत खुबैब इब्ने आदी रज़ी अल्लाहु अन्हु का, एक कबीले वाले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए, बल्कि एक या दो। उन्होंने एक मक्कारी की और उन्होंने कहा कि हमारे महल्ले वाले, हमारी बस्ती वाले ईमान में दाखिल हो गए, या रसूलल्लाह आप कुछ मुअल्लिमीन को, कुरान पढ़ाने वाले को हमारे यहाँ भेजिए, वो हमको कुरान पढ़ाएं। ये आने वाले कबीले खारा और मुदल के लोग थे। देखिए बातिल किस तरीके से आता है और वो किस तरीके से झूठा लुबादा ओढ़कर, झूठी चिकनी चपटी बातें कर कर वो दाखिल होता है। उन्होंने जब आकर ये बात कही कि हमारे यहाँ लोग ईमान में दाखिल हो रहे हैं, आप उनको कुरान सिखाने के लिए कुछ सहाबा को भेजिए, रवाना की, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 6 सहाबा रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन को उनके साथ भेजा। असल में ये हकीकत नहीं थी, बात ये थी कि वो जंगे बदर का बदला लेना चाह रहे थे और वो उसके लिए इंतजार में थे और उन्होंने इन दो कबीले वालों को तैयार किया था इस बात पर। इन्होंने एक निफाक का चाल चला और इस तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ये बात पेश की और इस पर इनको लालच दी गई थी इतने ऊँटों की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी बात पर 6 सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को रवाना फरमाया। ये लोग लेकर आगे बढ़े। थोड़ी देर गुजरी थी, इन्होंने एक हुज़ैल कबीला है वहाँ वालों को इशारा कर दिया। अब ये लोग तो थे सफर में और मदीने से चले मक्के का रुख करके चले थे। अब जो ही मक्के के करीब पहुंचे तो कबीले हुज़ैल के लोगों ने, जो तीर अंदाज थे, बड़े जंजू किस्म के थे, उन्होंने इन 6 सहाबा रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन में थे 3 को तो उसी वक्त शहीद कर दिया। और देखो 2 को लेकर जरा आगे बढ़े, 3 को लेकर बढ़े तो उनमें से भी 2 को शहीद कर दिया। अब एक बाकी रहे, हजरते कौन, हजरते उबैद इब्ने अदी रज़ी अल्लाह अन्हु, ये बाकी रहे। इनको ले जाकर मक्के वालों के हवाले कर दिया। अब मक्के वाले इनको रखे हुए हैं, उनके वाक़यात आपने भी पढ़े होंगे, ये उनका कितना असर लोगों पे पड़ रहा था। एक मर्तबा जब उनको घर में कैद करके रखा था उस वक्त उनके हाथ में अंगूर का बोझा था, जबकि वो मौसम नहीं था और बाहर से कोई चीज उनके पास आए ऐसा भी कोई इंतजाम भी नहीं था, उसके बावजूद ये अंगूर का कोशा उनके हाथ में आया। उन्होंने उस वक्त सफाई के लिए उस तरह पूछा था, उस तरह हाथ में है और घर का बच्चा, छोटा बच्चा रेंगते हुए करीब पहुंच गया। इधर बच्चा है, इधर हाथ में उस तरह है। इस हालत में बच्चे की माँ ने देखा और एक चीख मारी,
इन्होंने कहा हजरत खुबैब ने फरमाया कि मां मत डर तू, मैं ईमान वाला हूँ, ईमान वालों का ये तरीका नहीं है। आज हमें ये गारंटी देना है कि ईमान वाला कभी बदखा नहीं होता, ईमान वाला कोई बदनीयत नहीं होता, बद अखलाक नहीं होता, इसकी गारंटी आज हमें देने की जरूरत है। खैर, उन्होंने कुछ दिनों तक तो उनको कैद में रखा, उसके बाद में लेकर चले और मकाम तनईम पर ले जाकर उनको खत्म करने की जो उन्होंने प्लानिंग बनाई थी, प्रोग्राम बनाया था, रास्ते में उनके हाथ बांध दिए गए, जंजीरों का तोड़ डाल दिया गया, उनको खींचते मारते पीटते ले जाया गया। जब वहां मकाम पे पहुंचे तो आखिरी ख्वाहिश के तौर पर जब इनसे पूछा गया, इन्होंने दो रकत नमाज की दरख्वास्त की, इनको मौका दिया गया, इन्होंने दो रकत नमाज अदा की और फरमाया दिल तो चाह रहा था कि और पढ़ो, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि तुम ये मुझे कहो कि मौत के डर से हीले बहाने कर रहा है, इसी पर मैं इत्तिफा करता। उस मौके पर उन्होंने एक दिल से बात कही है, या अल्लाह कोई नहीं है जो मेरा सलाम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाए, अल्लाह तबारक व तआला ने इंतजाम फरमाया, बजरिए वही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक वसल्लम पहुंचा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, वालेकुम सलाम या खुबैब, सहाबा ने फरमाया कि खुबैब को मक्के वालों ने वार किया। अब जालिम उनको मारने का सिलसिला जो शुरू कर रहे, उनकी नाक काट रहे, कान को काट रहे, बदन को जख्मी कर रहे, उसमें नमक मिर्च डाल रहे हैं और ऐसे मौके पर उनसे पूछ रहे क्या बोलते हो, बोलो तुम्हें हम छोड़ दे और तुम्हारी जगह तुम्हारे आका को हम ले आए, ये बात तुम्हें मंजूर है क्या? उन्होंने कहा नाला हमको बहुत बड़ी बात तुमने पूछ ली, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जगह में हो और सिर्फ उनके पैर में एक कांटा चुभे उसके बदले मुझे छोड़ दिया जाए, ये भी मुझे गवारा ली है। ये थे सहाबा जो अल्लाह के अली मुस्तफाई, अब उनको सूली पे चढ़ाया जा रहा है, उस वक्त अशआर पढ़ते हैं, लस्तु उबाली खून ही ना कल मुस्लिमा इला ये शक इनकार लिल्लाह मसरई, जब मैं हिमायत की हालत में जा रहा हूँ मुझे कोई परवाह नहीं, अब ये मुझे सूली पे चढ़ा के जब खींचेंगे मेरा लाशा गिरेगा तो इस करवट गिरेगा या इस करवट गिरेगा इसकी मुझे कोई परवाह नहीं, लेकिन जो बात फरमा रहे ही ना उत्तल मुस्लिमा, मैं मुसलमान होने की हालत में दुनिया से जा रहा हूं, अब मुझे इससे बढ़कर किसी और चीज की फिक्र नहीं है। इसलिए बुजुर्गो ईमान सलामत रहे, ईमान के साथ हम दुनिया से जाए, हमारी औलाद दुनिया से ईमान के साथ जाए, आज इसकी जरूरत है। आज हम दुनिया की छोटी छोटी चीजों की वजह से डर रहे हैं, हमारे घर का क्या होगा, हमारे व्यवहार का क्या होगा, हमारी प्रॉपर्टियां क्या हो जाएंगी, हमारी दौलत क्या हो जाएगी, इन चीजों ही का डर है, पर ईमान हमारा क्या हो जाएगा, हमारे बच्चों का ईमान का क्या होगा, इसका सोचने वाला कौन है बताइए। इस ईमान और यकीन के साथ हम दुनिया से जाए, बहुत दर्द भी होता है, बोलने में जुबान भी चलती नहीं है, लेकिन हालात ऐसे आ रहे हैं इसलिए बोलना पड़ रहा है। गुज़िश्ता मजलिस जब हमारी यहाँ हुई उसके बस एक आध दिन बाद कुछ उलमाए कराम मद्रास से आए, वक्त लेकर आए वो, और उन्होंने कहा कि हजरत बहुत परेशानी का माहौल है, घबराहट का माहौल है, इसलिए हम आपसे कुछ बातें करने आ रहे हैं। वो आए और बहुत देर तक बातें की और फिर देर रात को यहाँ से गए। वो कहा कि हजरत 20-25 उलमा आने वाले थे लेकिन वक्त की नजाकत तंगी की वजह से हम फौरन निकल कर आ गए, अभी देर करना मुनासिब हमने नहीं समझा, आकर मेरे कमरे में बैठ गए। उन्होंने बात शुरू की कि हजरत मद्रास शहर का हाल ये है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, एक तबका है उसे क्या हो रहा है क्या होगा कुछ पता ही नहीं है, जिंदगी वैसे ही गुजर रही है, एक तबका है जो हमसे पूछता है कि तुम क्या कहते हो मौलाना, हजरत आप क्या बोलते बोलिए,
हम करने को तैयार हैं, तुम्हारे इशारे के मुंतजिर हैं। एक तीसरा तबका है, वो साफ तौर से मुंह खोल के बोलता है, अगर वो हमको मजबूर करें तो क्या हम अपना नाम काफिरों का रख लेंगे ना, हम अपने डॉक्यूमेंट काफिरों के बना लेंगे ना। एक बड़ी मस्जिद के इमाम, उन्होंने कहा कि हजरत ये बात बोलने वाले हमारी मस्जिद के मुतवल्ली साहब खुद हैं। एक ने कहा एक के हमारे महल्ले के एक मुसलमान वकील हैं, वो इसी बात कह रहे हैं। और तीसरे मौलवी साहब ने कहा कि हजरत एक शख्स कहता है इतने साल कमा कर अभी घर बनाया हूँ, छोड़कर चले जाना तो क्या, नामा बदल लगकर यहाँ रह गए तो क्या, ईमान का सौदा इतना आसान, दुनिया का घर बाकी रहे आखिरत का घर तबाह हो जाए, जहन्नम में चले जाए लेकिन दुनिया का घर ना छूटे हमसे। आज हम डॉक्यूमेंट्स के बारे में इस कदर खौफज़दा और परेशान हाल हैं कि हम अपने दीन धर्म को बेचने तैयार हो गए हैं। अब जरा सोचें, वो मुतवल्ली साहब दाढ़ी के साथ, टोपी के साथ, जुब्बे के साथ अगर उन्होंने अपना गैर का नाम रख लिया तो वो मस्जिद के मुतवल्ली रहेंगे या कोयली के पुजारी जाकर बनेंगे, जरा सोच के देखें। हाँ, ईमान इतना सौदा सस्ता हो गया, ईमान का छोड़ना इतना सस्ता हो गया। वजह यह है कि इस ईमान के लिए हमने एक रुपया भी खर्च नहीं किया, जिस पर हमारा एक रुपया भी खर्च होता है उसकी कदर दिल में होती है। हाँ, कुछ भी हमने नहीं किया, कभी दुआ भी नहीं की, कभी दरख्वास्त भी नहीं दी, किसी से रिक्वेस्ट और सिफारिश भी नहीं की हमने, अल्लाह ने घर बैठे ये दौलत हमें नसीब फरमाई। ये आदमी हमेशा कहता है, आज डेट ऑफ बर्थ की बड़ी मुसीबतें हैं, सबको यही फिक्र सर पे सवार है, जरा हम अपने डेट ऑफ बर्थ ही के बारे में रखकर सोचे कि जिस दिन जिस तारीख को जिस वक्त को हम पैदा हुए हैं, इस दुनिया में कितने हैवान पैदा हुए होंगे, क्या सुरखाब का पर लगा है कि जो अल्लाह ने हमें इंसान बनाया, कभी हमने इंसान बनने की दुआ की थी क्या? बोले हैवानों में कितने मूजी हैवान हैं, गंदे और नापाक हैवान हैं, कभी हमने अल्लाह से दुआ की क्या? उस हैवान का नाम लेते हुए हमको घिन आती है, हमने क्या किया जो अल्लाह ने हमको वो हैवान नहीं बनाया? अगर वो बना दिया होता तो हमारी हैसियत तो हालत क्या होती, जरा हम सोच के देखें। एक मरतबा मस्जिद में एक मौलाना ने खिंजीर का नाम ले लिया, लोग लड़ने आ गए, मस्जिद के अंदर खिंजीर का नाम बोलते क्या, सुअर का नाम लेते क्या करके, इतनी दिल में कड़ाहियत है, क्या बात थी कि अल्लाह ने हमको वो जानवर नहीं बनाया, हमने क्या किया उसके लिए कि अल्लाह ने हमें वैसे जानवर बनाए बगैर इंसान बनाया। फिर जिस दिन जिस वक्त जिस लम्हा हम पैदा हुए हैं, उसी दिन उसी वक्त उसी लम्हे कितने दुनिया में बेईमान पैदा हुए होंगे, क्या बात थी जो अल्लाह ने हमें ईमान वाला बनाया, वरना आज हमारा माथा कहाँ कहाँ झुकता था, हम किस कोयल और मंदिर और देवस्थान में जाकर हमारी जिंदगी गुजारते थे, जरा हम सोच के देखें। अल्लाह ने बगैर इस्तेहकाक के, बगैर अहलियत के ये जो ईमान की दौलत नसीब की है, इसलिए इसकी कोई कदर नहीं। ईमान का सौदा उतना आसान, ईमान का बेचना उतना आसान, ये बड़ी मुसीबतें सर पे आके पड़ी है। वहां हजरत साहब रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन सब कुछ देने तैयार, लेकिन ईमान का सौदा तैयार नहीं। हजरत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह अन्हु का वाकया, इतना पीटा जा रहा है लेकिन जुबान से एक ही बात जारी है, अहद अहद अहद, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है, इससे कोई उसके अलावा कोई और बात नहीं। इसलिए ईमान पर जमने की इस वक्त बहुत जरूरत है, उसके लिए अजम, इरादा, हौसला, नीयत, उसके साथ अल्लाह से मदद, अल्लाह से दुआएं मांगने की जरूरत है। अल्लाह हम सबको नसीब फरमाए। इसलिए जो जनाजे की दुआ होती है, अल्लाह जब तक बाकी रखे इस्लाम पर बाकी रखे, अल्लाह मौत आए तो ईमान की मौत नसीब फरमाए। ये ऐसी चीजें नहीं है, कयामत के करीब हदीसों में साफ बताया गया, सुबह को इंसान मोमिन होगा तो शाम को काफिर हो जाएगा, शाम को मोमिन है तो सुबह को काफिर हो जाएगा। तो इसलिए ईमान की बड़ी फिक्र की जरूरत है, ये दुनिया आनी जानी फानी है, खत्म होके रहने वाली है, तो इसलिए इस दर्जे इससे मरूब हो जाना, फिक्रमंद हो जाना, हाँ ये बात ना हो। दूसरी बात है, हाँ मोमिन को भोले भाले भी नहीं रहना चाहिए, धोखे खाने वाले भी नहीं होना चाहिए, मुदब्बिर होना चाहिए, हर काम को तदबीर के साथ, प्लानिंग के साथ करने वाला होना चाहिए, ये भी जरूरत है। हमारे अंदर भोलापन भी बहुत है, बहुत ज्यादा धोखा भी खा चुके हैं, कोई हमारे अंदर एक प्लानिंग की बात नहीं है, कोई भी काम हम मुनज्जम तरीके पर करें ऐसी भी चीज हमारे अंदर नहीं है, इसकी भी बड़ी कमी है।
इसको अपने अंदर पैदा करने की हमें अजहर जरूर। एक रिवायत सुनाता हूं, हजरत उलमा इकराम है उनके सामने हवाले के साथ, इंशाल्लाह उम्मीद है अल्लाह की जात से कि वो उम्मत की पूरी रहबरी करेंगे इंशाल्लाह ताला। इसलिए ये हदीस पूरे हवाले के साथ, पूरे सनद के साथ, पूरे अल्फाज के साथ आप हजरात की खिदमत में पेश की जा रही है। ये मुस्लिम शरीफ की रिवायत किताबुल फितन बाबू अशरा किस्सा की ये रिवायत, और पुराने हिंदुस्तानी नुस्खों में सफा नंबर 392 पर यह हदीस है। इसके रावी हैं हजरत अम्र इब्ने आस रज़ी अल्लाह। पहले जरा हजरत अम्र इब्ने आस रज़ी अल्लाह के बारे में हम सुन लें। हजरत अम्र इब्ने आस रज़ी अल्लाह बहुत खाते पीते रईस घराने में पैदा हुए और पले, पेशे के एतबार से ताजिद थे और आदात अखलाक किरदार के लिहाज से जब ये ईमान में नहीं आए तभी भी ये फसीहुल लिसान थे। किताबों में इनके बारे में लिखा है काना फसीहुल लिसान, जुबान के लिहाज से बड़े फसीह थे, शायर थे, बड़े जंगजू थे, मैदान के शहसवार थे, बड़े निडर थे। ये सब एक तरफ इनकी सिफात है लेकिन अल्लाह तबारक व ताला ने इनके अंदर इसाबत राय और फिक्र और समझ की दौलत से भी अल्लाह ने इनको नवाजा था, ये चीजें। और दूसरी तरफ दबड़न अल्लाह तबारक व ताला ने इनके अंदर तवाज़ो की आदत रखी, ये ऐसे सिफात के मालिक थे जमाने जाहिलियत में भी हर एतबार से एक से बढ़कर एक सिफत इनके अंदर थी। इसीलिए काफिरों ने जब हजरत सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन मक्के मुकर्रमा से निकलकर हबशा गए और शाह नजाशी के पास जाकर रहने लगे तो उस मौके पर मक्के के सरदारों ने जिनका इंतखाब किया बादशाह के सामने जाकर इन अपनी बात पेश करने के लिए, उसमें हजरत अम्र इब्ने आस रज़ी अल्लाह अन्हु असल थे। इनकी क़यादत ही में काफिरों ने एक जमात भेजी थी जिन्होंने जाकर शाह नजाशी के सामने बात पेश की। कैसी बात पेश की, लेकिन अल्लाह उसका भला करे नजाशी का, उसने इनके हड्डियों को वापस कर दिया, बात नहीं मानी। वो लंबा वाक़िया, तो बोलने का मतलब यह है कि जमाने जाहिलियत में भी हर एतबार से ये थे, सारी सिफात के मालिक थे। 8 सने हिजरी में ईमान लाए अल्लाह। हम जब गुज़िश्ता साल हबशे को गए हमारा दिल बड़ा भर आया, हम बड़ी आसानियों के साथ हवाई जहाजों पर सवार होकर और घंटों में मिनटों में हजारों किलोमीटर का सफर करके वहां चले गए और आराम के साथ हमने जाकर नजारे किए। वो हजरत सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु किस तरीके से समंदर पार करके अपनी जानों को बचाकर वो मक्के से निकले होंगे और हबशा के सहरा से होते हुए नजाशी तक वो कैसे पहुंचे होंगे, थोड़ी देर के लिए हम जरा सोचे कैसा वक्त रहा होगा। मक्के से जद्दा पहुंचे हैं, जद्दा ही में साहिल है, समंदर है, वहां पहुंचकर वहां पहुंचे ही थे कुफार को इत्तला मिल गई, वो पीछा करके हुए आए। इतने में अच्छा वक्त ये था कि एक कश्ती तैयार थी, उस पर जो पहला काफिला था 10-11 अफराद का उस पर सवार हो गया और कुछ दिरहम दीनार उनके हाथों में जो थे उन्होंने मल्लाह को पकड़ाया और वो कश्ती वहां से निकल गई। काफिर जब दौड़े हुए आए तो कश्ती पार हो चुकी थी, सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु चले। ये पहली हिजरत थी। और उसके बाद में जो दूसरी हिजरत हुई है और बड़ी तादाद में 100 से ज्यादा सहाबा और सहाबियात रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने जब हबशा पहुंचे हिजरत की है तो ये वहां पहुंचे हैं हजरत अम्र इब्ने आस रज़ियल्लाहु अन्हु। तो वही हबशा जहां ये पहुंचे मुसलमानों के खिलाफ बनकर फरीक बनकर गए और दुश्मनी का पूरा बदला देने के लिए गए हैं, यही इसके पड़ोस का जो मुल्क है मिस्र, उसके बाद हमारा वहां का सफर हुआ। तो यही हजरत अम्र इब्ने आस रज़ियल्लाहु अन्हु है
जिन्होंने मिस्र को फतह किया। ये फाते हैं मिस्र हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह ने कितना बड़ा एजाज इनको अता फरमाया। और मिस्र के अंदर काहिरा में जो मस्जिद है इनके नाम की, हजरत अमर इब्न आस रजी अल्लाह अन्हु बताया गया, उसकी संगे बुनियाद के वक्त 80 सहाबा रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन मौजूद थे उसमें। अल्लाह अंदाजा लगाएं कि वो मस्जिद कितनी बाबरकत होगी। बर आजम अफ्रीका अफ्रीका की सबसे पहली मस्जिद शुमार की जाती है वो मस्जिद उन्होंने तामीर की। जब वो दाखिल हुए हैं मिस्र के अंदर, उन्होंने देखा कि ये शहर सुना सुना है, खाली खाली है। उनको बड़ी हैरत हुई। उन्होंने पूछा कि भाई लोग कहां गए यहां के? तो लोगों ने बताया कि एक मुनाजरा चल रहा है और सारी कौम वहां गई हुई। इन्होंने पूछा कि किस बात पर मुनाजरा चल रहा है? अल्लाह अकबर, लोगों ने कहा कि हजरत ईसा अलैहि सलाम के गधे का क्या रंग था, इस पर बहस चल रही है। ये वाक्य जब हजरत मौलाना सज्जाद नौमानी दावत बरकातुहू ने बयान किया, कुछ लोगों को हंसी आ गई इस बात पर। तो हजरत ने फौरन कहा कि तुम तो हंस रहे हो, लेकिन अमर बिन आस रजी अल्लाह अन्हु हंसे नहीं, वो रो पड़े। उन्होंने कहा कि इतनी बड़ी कौम और ईसाई कौम, पढ़ी लिखी कौम, मुनज्जम रहने वाली कौम, आज पूरा मैदान खाली करके गई है और ऐसी बेकार की चीज में ये पड़ी है, तो हम जैसे लोग इसको फतह कर रहे हैं। एक वक्त आएगा जब हमारी मिल्लत और उम्मत भी ऐसी चीजों में फंसेगी, तो दुश्मन भी आकर इसी तरीके से फतह करेगा जिस तरीके से हम आज इस मैदान को फतह कर रहे हैं। ये है बुजुर्गों, आज हमें बेकार की बहसों से, जी तबसरों और तस्करों से अपने आप को बचाने की जरूरत है। आज हम हाथ यहाँ बांधे या यहाँ बांधे, इसमें पड़े हैं, दुश्मन हमारा गला यहाँ से काटे या पेट यहाँ से फाड़े, इसमें पड़ा हुआ है। इसलिए इस वक्त तो ईमान और कुफर की जंग चल रही है। ऐसे वक्तों में हम बेकार की चीज़ों में, लायानी में, ये बेबुनियाद चीज़ों में अपनी कीमती जिंदगी को और कीमती वक्त को ज़ाया करें। अल्लाह की पनाह, सौभाग्य से पनाह हम मांगे। अमर इब्न आस रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत फरमाए, उनके सामने हजरत मुस्तौलिद करशी, उन्होंने एक बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हवाले से नकल फरमाई, तकूमु सातु व रूमु अक्सरुन नास, क्या कयामत कायम होगी किस हाल में, जबकि रूमी लोग कसीर तादाद में होंगे। ये बात हजरत मुस्तौलिद करशी ने जब कही तो हजरत अमर इब्न आस रज़ियल्लाहु अन्हु एकदम चौंके हो, और उन्होंने कहा कि भाई जरा सोच तो लो, तुम क्या कह रहे हो? उन्होंने कहा कि मैं वही कह रहा हूं जो मैंने हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते हुए सुना। वो क्या? कि कयामत कायम होगी इस हाल में के रूमी लोग, आज कल की जुबान में हम बोले तो अंग्रेज किस्म के लोग जो है ये कसीर तादाद में होंगे, ऐसे वक्त में कयामत कायम होगी। अब जूं ही हजरत अमर इब्न आस रज़ियल्लाहु अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से ये बात सुनी तो फरमाया, लैन कुल्त ज़ालिक, अगर तूने ये बात कही है और ये कह के तू कह रहा है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात सुनी है कि रूमियों की तादाद बढ़ेगी, तो सुनो उनके अंदर कुछ खसलतें हैं, कुछ आदतें। तो हजरत अमर इब्न आस रज़ियल्लाहु अन्हु जो साहिबुल राय थे, साहिबुल फिक्र थे, इसावत राय के मालिक थे, मुदब्बिर थे, मुफक्किर थे, बहादुर थे, बड़े तज्जिया निगार थे, उन्होंने कौमों के हालात को पढ़ा था और पहले ही तिजारत के गरज से कभी यमन जाते, कभी शाम जाते, कभी वो फलस्तीन जाते थे, इस तरीके से मुख्तलिफ ममालिक का उन्होंने जायजा लिया था। तो उन्होंने ये बातें कही। इस वक्त हजरत अमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु जिन बातों को कोट कर रहे हैं, हमें अपने दिल के अंदर इन चीज़ों को लिखने की ज़रूरत है और अपनी जिंदगियों में इनको लाने की ज़रूरत है, खास तौर से इस ज़माने में, इस वक्त में।
पहली चीज फरमाया इन फीहिम लखिसालन अरबा, चार चीजें हैं जिनमें से पहली चीज इन्नहुम लअअलमुन नास इंद फितनति, फितने के वक्त आजमाइश के वक्त ये लोगों में सबसे ज्यादा साबित कदम रहने वाले हैं। तो आज साबित कदमी की जरूरत है। बुरा मत मानो, गलत मत समझो, मैं बस इबरत के लिए एक बात कह रहा हूँ। आज मुझे एक फोन आया, अस्सलाम वालेकुम हजरत, वालेकुम सलाम, आज मजलिस है क्या? जी है हजरत। क्यों हुआ, क्या कहता? नहीं कहे कि विशाल में गलाटा है, कहते ना आप कौन बा बोले तो हमारी बीवी बोली कह क्या हुआ गलाटा। वो दो तीन दिन जो बैठे थे उसको गलाटा बोलकर जा नहीं सकेंगे ना तुम्हें, जरा सोच समझ को जाओ, हजरत को पूछ को जाओ। अल्लाह इस दर्जे मरूबियत बैठी हुई है हमारे अंदर। विशारम खाली मुसलमानों की बस्ती है, कोई चूचरा नहीं, कोई फितना फसाद नहीं, कोई ऐसी बात नहीं। यहाँ आने के लिए इंसान इस कदर मरूब हो रहा है, सोच रहा है, तो फिर कहां गिरोगे यहाँ जाने के वक्त क्या करेंगे, जरा सोच कर दे। ये हमारी उम्मत की मिल्लत की सबसे बड़ी कमजोरी, जरा बराबर भी साबित कदमी नहीं, जरा बराबर भी हिम्मत की बात नहीं। बुजुर्गो अब डरेंगे तो डरते ही रह जाएंगे, याद रखो। हाँ, औरतों को भी बता दो, सहाबियात ने भी शहादत का जाम पिया है। हजरत सुमैया रजी अल्लाह उन औरतों में सबसे पहले शहीद हुई है। सुनो, हमारी इज्जत क्या, हमारी इज्जत क्या, हमारी माँ हजरत सुमैया को जालिमों ने उनके दो पैरों को दो ऊँटों में बांधकर दो तरफ भगाया, उनका जिस्म चीरा जा रहा था। हमारी इज्जत क्या, उनकी शर्मगाह पर नाला है अपने हथियार से हमला किया, उससे बढ़कर हमारी माँ बहन कोई नहीं। क्या ये थी वो हमारी उम्मत की माएं जिन्होंने इस तरीके से ईमान के खातिर सब कुछ किया, सब कुछ गवारा किया। हमारी बेटी हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी से ज्यादा हमको प्यारी है क्या? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी ऊंट से गिरी, हमन साकेत हुआ। आज हमारी बेटी के पेट में दर्द होता है तो हमें इतनी तकलीफ होती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी कैसी होगी? आज हमारा नवासा हमको महबूब है, हमारी नवासी हमारे दिल से ज्यादा प्यारी है, तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे भी तो शहीद हुए। आज हमें हमारा जिस्म बहुत महबूब है, हमारे सर में दर्द होता है, हम मद्रास और बेंगलोर तक भागते हैं, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पे खौत की कड़ियां चुभी थी, आप घर में गिरे थे, आपके दंदा ने मुबारक शहीद हुए थे, ये भी तो हमारे सामने सीरत है। इसलिए बहुत ज्यादा मरूबियत हमारे दिलों में छा रही है। तो पहली बात जमने की जरूरत है। तो फरमाया ये लोग हालात के वक्त सबसे ज्यादा जमने वाले होते। दूसरी बात फरमाया वअसरहुम इफाकतन बाद मुसीबतिन, कोई चीज आती है नागवानी हालत आती है और मुसीबत आती है, तो आती है, सब पर आती है, लेकिन बहुत जल्दी ये अपने को संभाल लेते हैं, इफाका पा लेते हैं। इसलिए कोई हालत आई तो बहुत ज्यादा मरूब होकर रह जाना, बैठ जाना, हिम्मत हार जाना, ये बात नहीं है। गिरते हैं शेर सवार मैदान जंग में, वो तिफल क्या कह रहे जो घुटनों के बल चले, तो शेर सवार भी मैदानों में गिरते हैं। तो इसलिए गिरना कोई हार की निशानी नहीं है, गिरना कोई बात नहीं, बुरी बात नहीं है, होता है ये सब चीजें। इंसान गाड़ी चलाता है तो कभी हादसा होता है, ये तो कोई दुनिया है ये। तो इसलिए बहुत जल्द अपने आप को संभालना, फरमाया कि ये अहले रूम की खसलत थी। तीसरी बात फरमाया वो औषधुहुम करतन बाद फर्रति, कि जब ये दौड़ते कोई ऐसा वक्त आ जाए कि दौड़ने की नौबत आ जाती तो बहुत जल्द ये वापस आ जाते और अपने आप को संभाल लेते। तो इसलिए कहीं भी कोई नक्शा बदलते हुए नजर आ गए तो उससे पीठ फेर के नहीं भाग जाना, हिम्मत नहीं हार जाना, वापस लौट के आ जाना। हजरत साहबा रजी अल्लाह अन्हु ऐसे वाकयात आए थे, लेकिन हजरत साहबा वापस फिर लौटे वो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। आका ने एक बात हजरत अब्बास रजी अल्लाह अन्हु की जुबानी एक ऐलान फरमाया तो साहबा रजी अल्लाह अन्हु इस तरीके से लौटे जिस तरीके से हदीस में आता है कि एक बछड़ा अपनी माँ की तरफ लपकता है लौट के आता है, तो इस तरीके से साहबा रजी अल्लाह अन्हु लौट के आए। तो इसलिए कैसे भी हालात हो वापस हमें लौट के आना, अपने आप को संभालना, इसकी जरूरत है। चौथी चीज फरमाया खैरुहुम लिमिस्कीनिन व यतीमिन व ज़ईफिन, ये अच्छा सुलूक करने वाले होते हैं यतीमों के साथ, मिस्कीनों के साथ, कमजोरों के साथ।
आज हमें इस उसवे को अपनाने की जरूरत है, ये चीज हमारे अंदर लाने की जरूरत है। हम अल्लाह की कमजोर मखलूक पर ये रहम खाएं, तरस खाएं, मदद करें। अल्लाह जल्ल जलालुहु कितनी हदीसों में है, वह तुसरुना व तुजबरुना इल्ला बिज़ुफाइकुम, तुम्हारी मदद की जाती है, तुम्हारी कमियों को पूरा किया जाता है तुम्हारे ज़ईफों की वजह से। ये चीज हमारे अंदर आ गई। ये चार बातें तो इस रिवायत में, और एक बात भी है इसमें जिक्र की गई है, फरमाया खमसतुन जमीलतुन व अमनाउहुम मिन ज़ुल्मिल ज़ालिम मिन ज़ुल्मिल मम्लूक। ये पांचवी बात दूसरी रिवायत में नहीं है, ये एक रिवायत में सिर्फ है कि ये जालिम के जुल्म से रोकते हैं, या तो जालिम इनको जुल्म से रोकते हैं या फिर मजलूमों पर जुल्म नहीं होने देते। ये इनकी खसलतें हैं, इनकी आदतें हैं। इस जमाने में हमारे लिए और एक चीज बहुत जरूरी है। एक दो दिन से इस आजिज ने एक हदीस तलाश की, वो बहुत सारी किताबों में ढूंढने के बाद वो मिली। उसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इस्तईनु अला क़ज़ाई हवाइजिकुम बिल कितमान, अपनी जरूरतों को राजदारी के साथ पूरी किया करो, अपनी जरूरतें पूरी करने में राजदारी को काम में लाओ, जरा राजदारी के साथ किया करो। आज हमारी मिल्लत में दिखावा बहुत है, बहुत शोहरत है, नामोनमूद है, इसकी वजह से भी हम आजमाइशों में आ रहे हैं। अभी मेरा एक सफर हुआ था दो तीन दिन पहले, और उलमा की मजलिस में मैंने कुछ बातें जिक्र की, तो उसी दिन उस जुमे में वहाँ के खतीब साहब ने पूरी बस्ती वालों से एक चैलेंज के तौर पर एक बात कही, वे बस्ती वालों सुनो, इस वक्त जो खरीब में हमारी बस्ती का एक निकाह हुआ और बस्ती के बाहर हुआ और उस शादी महल में हुआ और जितनी कारें हैं यहाँ से हमारी गई और जिस शान बान के साथ वो निकाह हुआ और जिस तरीके से वहाँ पर माल की रेल फेल, लोगों का आना जाना, खाना पीना, ये सब कुछ जो हुआ है, क्या ये लोगों की नज़र में नहीं आया होगा? क्या इसकी बुनियाद पर हम नशाने में नहीं आएंगे? क्या इसे जरा हम सोचने की हमें ज़रूरत नहीं है क्या? हजरत मौलाना सज्जाद नौमानी दामत बरकातुहु ने जब उनके गुजरात रियासत में जब 2002 के मौके पर जो दंगा फसाद हुआ और इस खतरनाक फसाद हुआ, तो हजरत बहुत परेशान थे, आखिर ये हुआ क्यों? इस कौम को इस तरीके से तैयार किया गया, ये दलित कौम तो ऐसी नहीं है जो हम पर इस बेदर्दी के साथ हमला करे और हमारे लोगों को जलाए और जिंदा जलाए और आग में उठा के डाले और हामिला औरतों के वतन को, पेट को चाप करके बच्चों को निकाल कर आग में फेंके। ये कौम ऐसा नहीं करने वाली कौम है, आखिर इन्होंने ऐसा क्यों किया? तो हजरत को बड़ी बेचैनी थी, तो हजरत ने जो उनका बड़ा था दलितों का, उस तक एक बात पहुंचाई कि मुझे तुझसे कुछ बात करनी है और बड़ी राजदारी के साथ करनी है और पूरी हिफाजत के साथ ये बात होगी। उसने पहले बहुत मना किया, वो आने ही को तैयार नहीं हुआ, आखिरकार वो राजी हुआ। एक ऐसे वक्त में, एक ऐसी जगह में वो आया, अपना भेज बदल कर आया, बे वक्त आया, और उसने अपना चेहरा उठा छुपा कर हजरत से बातचीत का जो सिलसिला शुरू किया। हजरत ने उससे दरियाफ्त किया कि भाई आपकी जो कौम है वो इस दर्जे कट्टर तो नहीं है, लेकिन ऐसा तुमने हमारे साथ क्यों किया? उसने जो जवाब दिया वो ये कि हमने देखा, बरसों से देखा कि तुम्हारी कौम मस्जिदें हैं, मदरसे हैं, शादी महल हैं, बड़े बड़े मकान हैं, तुम्हारे लोग आते हैं, जाते हैं, जलसे होते हैं, खाना खिलाना होता है, सब कारें बहारें जी, रोटी बोटी ये सब सिलसिले होते हैं, खाना बचता भी है तो तुम फेंकते हो, तुम्हारे ये कदमों के पास हम पड़े रहते हैं, कभी हमको तुम नहीं कौम देने को तैयार नहीं हो। ये बरसों का नजारा हमने देखा, ऐसे वक्तों में दुश्मन ताकतों ने हमको तुम्हारे खिलाफ उभारा, पैसे की बुनियाद पर तुमको निशाना बनाने को हमको उभारा और हमने बस उनकी एक साजिश में आकर इस तरीके से ये काम किया। हजरत ने कहा कि ये बात जब मैंने बड़े उलमा के मजमे में कही तो पूरा मजमा फूट फूट के रोया, और कुरान ने कहा कि हजरत ये हकीकत है, इतनी बड़ी गलती यकीनन हमसे ये हुई कि हमने इनको फरामोश किया है और आज ये कौम हमारी जो है गलों पर फुलियां चला रही है, इसकी हम ही जिम्मेदार।
आइंदा ऐसी कभी हम गलती नहीं करेंगे। इस वक्त हमारे करने के काम जो है वो ये है कि इस वक्त से पहली बात है, सबसे पहली बात है कि बहुत अल्लाह करे हमारे अंदर इनकी गहराइयों के साथ ये बात हमारे अंदर सिराज कर जाए। वहदत की जरूरत है, आपस में मिलने की जरूरत है, ये इस वक्त सबसे ज्यादा इस चीज की जरूरत है कि उम्मत वहदत पर आ जाए, जम जाए, इसकी जरूरत है। अब भी हम टुकड़ों में बटे रहे हैं, अब भी छोटी छोटी बातों पर हम उलझे रहे हैं, तो फिर अल्लाह ही मालिक है इस कौम का। इस वक्त हमें जड़ने की जरूरत, जमने की और जुड़ने की जरूरत। देखिए इतिहाद में बड़ी ताकत अल्लाह ने रखी है, बाल है बालों में, औरतों के बालों में चिपक आ जाती है, लिख आ जाती है ना भाई, तो कंघी करते हैं, तो कंघी भी जो क्या है वो चंद दांतों का मजमुआ है, तो कंघी के कुछ दांत होते हैं, उन्हीं की वजह से बालों की चिप दूर होती है, लेकिन एक दांत से कुछ भी नहीं हो सकता। चंद दांत मिल जाते हैं तो एक कंघी बनती है और उससे बड़ी सी बड़ी चीज भी जो है वो साफ हो जाती है। इसी तरीके से कितना भी बड़ा मसला हो, अब सब पूरी कौम एक हो जाएगी तो बड़ा से बड़ा मसला भी हल हो सकता है, उसकी ये उसकी तंगी, उसकी तकलीफ, उसकी परेशानी सब दूर हो सकती है। एक बात तो ये, दूसरी बात इस वक्त हमें दावत की जरूरत है। हम दीन हक की इतनी प्यारी बातें हैं, हम उनको दूसरों तक पहुंचाएं, क्यों नहीं पहुंचा रहे हैं? पहुंचाने की हमें जरूरत है कि हमारा दीन इतना प्यारा है, उसकी तालीमात इतनी अच्छी हैं, ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी कितनी अच्छी है, उनके अखलाक, उनके किरदार, उन्होंने किस तरीके से लोगों के दिलों को फतह किया है, किस तरीके से लोग जौक दर जौक दीन इस्लाम में आए हैं, इतना प्यारा दीन अल्लाह ने हमें दिया है, इसकी दावत की जरूरत है। और तीसरी चीज है खिदमत की, हम खिदमत करें, खिदमत के जरिए से हम लोगों के दिलों को जीत सकते। इस वक्त जो है किस तरीके से लोग परेशान हुए, आज अभी मैं करीब में अस्पताल में गया था, हमारे एक दोस्त के यहाँ लड़की हुई, दुआ के लिए वो ले गए थे, बेचारे उनके घर के पास हालात बहुत परेशान थे, हमने देखा और सालों से देख रहे हैं बेचारे वाकई बहुत आजमाइश में, बहुत परेशानी में। ये तो एक एक घर का वाक्य है, वरना घर घर में परेशानियाँ, घर घर में परेशानी, ऐसा महसूस होता है लोग जलते तवे में बैठे हुए, घर तबाह हो रहे हैं, बर्बाद हो रहे हैं, तंगियाँ, तकलीफें, परेशानियाँ, बीमारियाँ, आपस की नाटकार नाचाफियाँ, एक एक चीज कहाँ तक गिनाएंगे, एक के पीछे। मैं वो बच्ची को ले आया, मैं वो बच्ची को तकनीक करा के दुआ पढ़ ही रहा था, ये गैर कौम खातून अपनी बच्ची को लेकर आई, भाई ये बुल्ले हो दी बुढ़े। मैंने घरवाली से कहा कि उसकी बच्ची को लेकर आओ, मैं पढ़ना ही शुरू किया, पीछे से और एक औरत आई, और एक औरत आई, भाई नंबो फुलंगड़े वो दूर नहीं, भाई नंबो फुलंगड़े वो। इस वक्त जब के हमारे मुल्क के हालात ऐसे हैं, अब भी वो कौम हम पे इतना भरोसा किए हुए हैं, इनके दम और इनके दरूद पर, इनकी दुआओं पर हमारे मसले हल हो सकते हैं, जब वो कौम हमारे बारे में इतना अच्छा एक तसव्वुर रखती है, तो हम क्यों नहीं उनके साथ अच्छा मामला करें। आज हमारे यहाँ खानखान में भी एक औरत आई बच्चे को लेकर, इतनी दूर बच्ची कहाँ से आई होगी, वो बीमार बच्ची को किस तरीके से लेकर आई होगी। इस वक्त हमें हमारे अखलाक को, हमारे रवैये को दुरुस्त करने की जरूरत है। आप सफर में जाएं, रेलों में जाएं, कोई कुछ कहे, कैसा भी जहर उगलें, आप अखलाक के साथ उसके साथ पेश आए, मोहब्बतों के साथ पेश आए। किस तरीके से हम दिलों को जीत सकते हैं, ये बहुत बड़ी चीज है जो हमें करने की है। इस सिलसिले में जरा बराबर भी गफलत बरतने की जरूरत है, छूत छाप की। हमारी औरतें हैं, गैर औरत आने लगती है तो हमारी औरतें उड़ जाती हैं, एक वहशत का अंदाज पकड़ती हैं, ये बहुत बड़ी चीज है जो नफरत की आग को भड़काएगी, ऐसा नहीं होना चाहिए। वो भी औरत है, वो भी इंसान है, उसका भी हक है, अगर बैठने की सीट हमारी है तो उसकी उसका भी हक है, वो पड़ोस में बैठ रही है, उससे इस दर्जे घिन महसूस करना, करामत महसूस करना और उसके आने पर एक तरीके से उठना और दूरी और अपनाना, ये बहुत बुरी चीजें हैं। ऐसा अगर मामला रहेगा, किसी को बातिल निशाना बनाकर दिखाएगा कि देखो तुम उनसे कितना करीब हो रहे हैं और वो तुमसे कितना दूर हो रहे हैं, ये ऐसी तस्वीरें हैं जिसकी वजह से आज नफरत के आगे भड़काई जाए। तो इसलिए बुजुर्गों, आज के हालात में ईमान पर जमना, अल्लाह ताला हम सबको साजिश तरमी नसीब फरमाए। कसरत जिक्र की जरूरत है,
और लायानी से नाफरमानी से बचने की जरूरत। अभी हमारे यहाँ बेलूर में प्रोग्राम चला था 3 दिन का, आखिर अख्तिताम के मौके पर मैंने बड़े दर्द के साथ नजाजत के साथ नौजवानों से कहा, अल्लाह के बंदो, मेरे भाइयों, मेरे बच्चों, इनकी तलवार हमारे सर पर खड़ी है। अभी हम टिकटॉक में पड़े हुए हैं, पबजी में लगे हुए हैं, कब हम छोड़ेंगे? अल्लाह के वास्ते इन चीजों को, मुसीबतों को छोड़ें। देखो किस तरीके से हमारे करने के काम है, हमें क्या क्या करना है। मजलिस बर्खास्त हुई, कुछ नौजवान बिल्कुल भरी जवानी वाले मेरे पास आए, हजरत मैं अभी जो है मेरा अकाउंट डिलीट कर दिया, अब इसे भी बोलो हजरत, उसे भी बोलो हजरत, हमें बोलने में क्या है, बोलिए। हमारे बच्चे कितने सलाहियत वाले हैं, काबिलियत वाले हैं, अगर इनके अंदर से ये बुराइयां निकल जाए और बेजरूरत की चीजें निकल जाए तो करने के काम कितने हैं। तो इसलिए इस वक्त हमें एक नया हौसला लेकर खड़े होने की जरूरत है। तो ईमान की दौलत, ईमान की जो नेमत है, इसके सिलसिले में फिक्रमंद रहें अपनी औलाद के बारे में, इसलिए कि खदशे और अंदेशे बहुत खतरनाक हैं। आगे चलकर जो निज़ाम तालीम बनाया जा रहा है, उसका जो पूरी तरीके से उसका निसाब जो तैयार किया गया है, बहुत खतरनाक है, बहुत खतरनाक। हाँ, आगे चलकर कोई इदारा हो, कोई मैनेजमेंट हो, लेकिन अल्लाह माफ करे, वही कुफरिया चीजें, वही शिर्क की चीजें, वही बेहयाई की चीजें, बेअदबी की चीजें, अखलाक सोच लिटरेचर जो होगा उसी को पढ़ाना पड़ेगा। हमारे बच्चे उसी का मुजाकरा रोजाना आकर घरों में करेंगे। नबियों और वलियों की जगह पर देवों और कुत्तों के किस्से हमारे घरों में जो है वो कष्ट करें, अल्लाह बचाए, अल्लाह की बना। तो इसलिए ऐसे वक्त में हमें संभलने की जरूरत है, अपनी औलाद को संभालने की जरूरत है, हिम्मत और हौसले की जरूरत है, अल्लाह की मददों की जरूरत है, अल्लाह की मददों को उतारने वाले अमल के करने की हमें इस वक्त जरूरत है। और सख्त तरीके से हर किस्म की बेहयाई, हर किस्म की लापरवाही, लापरवाही, बेअदबी, नाफरमानी से अपने आप को बचाने की जरूरत है। अल्लाह तबारक व तआला सबको तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। थोड़ी देर के लिए दुआ करवा करेंगे, फिर इंशाल्लाह दुआ होगी, उसके बाद अल्लाह बैत कराई जाएगी। जो हजरात बैत की नियत से आए हैं वो बाद में कलिमात को पढ़ लें, तनहा धन ना करने में देर लगती है। अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाएं, सब एकसू होकर नियत करें। अल्लाह की रहमत आ रही है, दिन में समा रही है, जिनसे गुनाहों की जुलमत और सियाही दूर हो रही है, और मेरा दिल जज्ब में शुक्र से कह रहा है, अल्लाह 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 अल्लाह।
لا نفسي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى أتاها يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات بجميع الخيرات في الحياة ومات الممات إنك على كل شيء قدير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا افتح بيننا وبين قومنا وأنت خير الفاتحين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا لا تنزع منا صالح ما آتيتنا اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء وجهد الشقاء وسوء القضاء وشماسة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من البخل والجبن ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار جعل اللهم ظاهر معاك كبير حقيقة بنهاية आपने बहुत माफ किया है अल्लाह वरना हम कभी के खत्म हो गए होते कभी के तबाह हो गए होते आपने फरमाया वो युवा फिर ना होना सभी मार्ग कर सकूं
माता का नजर या चिंता अगर आप पकड़ने में आते अल्लाह एक नफ्से बशर भी जिंदा नहीं रह सकता। आपने बहुत बात किया है अल्लाह, हम भी तो बदार है, हम भी तो नाफरमान है, हम भी तो ना अंजार है, आपकी नेमत खाते रहते आपकी नेमत खाते रहे आपकी नाफरमानियाँ करते रहे, आप देख रहे थे हम गुना कर रहे थे, आप चाहे तो जमीन को फाड़ कर हमको दे सकते थे, आप चाहते हालात को कर सकते थे, आपने ऐसा नहीं किया, हम गुनाहों को डर गए, गुनाहों को डर गए, माफ करवा दीजिए, माफ करवा दीजिए, आपने बहुत माफ किया, फिर भी माफ करवा दीजिए, माफ करवा दीजिए, आलम के हालात बता रहे हैं, नाराज हो चुके हैं, राजी हो जाइए, आपको राजी करने वाले आमन की तौफीक अता फरमाइए, बहुत आपको नाराज कर दिया है, नाराज कर दिया है, अल्लाह अरब अजम में आग लगी है, मुस्लिम अल्लाह ने हिस्ती खड़ी है, कोई सर पे हाथ फेरने वाला नहीं कबूल पानी से ज्यादा सस्ता हो गया है, जहाँ जाए बाहर आता है, लगटने मरने ही की खबरें आती है, सुन बच्चे माँ के सामने दम तोड़ रहे हैं, बच्चों के सामने माँ दुनिया से जा रही है, बड़े लोग तरस तरस के दम तोड़ रहे हैं, नौजवान चेलों में ठो से जा रहे हैं, ना सुहाग लुट रहे हैं, हमारा मुकद्दर यही है क्या, जब सुनते हैं तो उम्मत के कटने कमरे माफी मांगते हैं, उम्मत की तरफ से माफी मांगते हैं, माफ करवा दीजिए, आज माफी का ऐलान करवाए, बख्शिश का ऐलान करवाए, आपकी हबीब से नज़र की उम्मत है, आपकी हबीब से नज़र को बड़ी तकलीफ होती है, आप हमें न देखिए अल्लाह, आप हमें नज़र को देखिए अल्लाह, आपको अपने हबीब का वास्ता अल्लाह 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 उहद में अल्लाह खून का वास्ता, नबी के धारे जंदान के शहीद होने का वास्ता, नबी के लहू लहान होने का वास्ता, नबी के तरों का वास्ता, नबी की सहायता के वास्ता, नबी के प्यारे सहाबा का वास्ता, सब कुछ जुड़े गए हैं, कोई माँ अपने बच्चे को आग की तरफ हाथ बढ़ाए इसलिए गवारा नहीं करती है अल्लाह, 70 माओ से बंदों को रहम फरमा दीजिए अल्लाह, रहम फरमा दीजिए अल्लाह, रहम फरमा दीजिए अल्लाह, हमारी दुनिया और आखिरत को बेहतर बना दीजिए अल्लाह, दुनिया और आखिरत को सवार दीजिए अल्लाह, ईमान कामिल अता फरमाइए, दीन सादिक अता फरमाइए, उसके अमल अता फरमाइए, अखलाक हसन अता फरमाइए, आपकी मोहब्बत अता फरमाइए, आपका ताल्लुक अता फरमाइए, दुनिया की मोहब्बत को दिल से निकाल दीजिए अल्लाह, नफ्सानी शहवानी शैतानी ख्वाहिशात को दूर फरमा दीजिए अल्लाह, दुश्मनों के तरीकों को बहुत अपना लिया है, आज वही दुश्मन हमारे सरों पर सवार है, जो नबियों में रहमत लखन पाने वाला ऐसा मेहरबान नबी ऐसा हम पे तरस खाने वाला, उनके तरीकों को हमने पीछे छोड़ दिया है, दुश्मनों के तरीकों को अपना लिया है, अगर हम सबको घर में बुलाते हैं
किसी को रुखसत करते हैं तो नबी की सुन्नतों ही को रुखसत करते हैं। ये जुर्म अजीम है जो हमसे हो रहा है, अल्लाह माफ फरमा दी। आपके काम पे जमने की तौफीक अता फरमाइए, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाइए। ऐ अल्लाह उम्मत के जान की, माल की, ईमान की, अमाल की, अखलास की, अख्तार की हिफाजत फरमाइए। ऐ अल्लाह यतीमों की, यतीमों की, बेवाओं की, माजूरों की, मजबूरों की मदद फरमाइए। मरहूमी की बख्शिश फरमाइए, हालात को दुरुस्त फरमाइए। ऐ अल्लाह, ऐ अल्लाह, ऐ अल्लाह, जालिमों के हाथों को पकड़ दीजिए, पंजों को मरोड़ दीजिए। अल्लाह आपको आज भी उसी ताकत के साथ है, कुदरत के साथ है। अल्लाह ईमान मुकद्दर ना हो तो ये को चुन चुन के खत्म फरमा दीजिए। अल्लाह आपने उस वक्त के फिरौन को डुबोया, आज के फिरौन को भी डुबो दीजिए। अल्लाह आपने उस वक्त के कारून को धसाया, आज के कारून को भी धसा दीजिए। आपने उस वक्त के अबू जहल और अबू लहब को पकड़ा, आज भी पकड़ लीजिए। अल्लाह की जमीन को पाक फरमा दीजिए। अल्लाह ईमान वालों को सहे सुकून का सांस नसीब फरमा दीजिए। जुलूम बहुत बढ़ चुका है, बहुत बढ़ चुका है। मासूम बच्चे भी परेशान हो रहे हैं, बूढ़िया भी परेशान हो रही है। अल्लाह हमने क्या जुलूम किया है? आखिर हमारी कौन सी गलती है जिसको बुनियाद बना कर इस कदर हमारे पीछे पड़े थे? अल्लाह हमने आपको तो एक माना है ना, अल्लाह हमने बहुत कुछ गुनाह तो किया है, लेकिन कभी अल्लाह तेरे दर को तो नहीं छोड़ा है। हमारी परेशानी तेरे अलावा किसी के सामने नहीं झुकी है। हमने आपके हबीब को अपना रसूल माना है, अल्लाह यही हमारा जुर्म है क्या? अल्लाह जालिम हमारे पीछे पड़े हैं, अल्लाह है अल्लाह जालिमों के जुर्म को खत्म फरमा दीजिए, जमीन को पाक फरमा दीजिए, सारिशों को नाकाम फरमा परेशानी को दूर फरमा, बीमार को सेहत सलामती अता फरमा, जिस्मानी रूहानी आफियत अता फरमा। अल्लाह कर्ज से मरज से बचा। अल्लाह बहुत से लोग सूदी कर्जों में फंस गए हैं, इज्जत पामाल हो रही है, बड़ी शर्मिंदगी उठानी पड़ रही है, रुसवाई होती है। सुबह सवेरे उठते हैं तो कर्ज ही का बोझ सर पे सफर रहता है। कर्ज से छुटकारा दिला दीजिए, नजात दिला दीजिए, बेरोजगारी को खत्म फरमा दीजिए, परेशान हाली को दूर फरमा दीजिए। ऐ अल्लाह हमारे बच्चों को नेक तौफीक अता फरमा, ऐ अल्लाह औकात के दुखों और दर्दों से बचाइए, उसके दुख और दर्दों से बचाइए, पूरे माहौल से बचाइए, पूरी आदतों से बचाइए, पूरे माहौल से बचाइए, पूरे दोस्तों से बचाइए, इज्जत और इज्जतों की हिफाजत फरमाइए, इज्जत और इज्जतों की हिफाजत फरमाइए। जवान बच्चे बच्चों का निकाह आसान फरमा, आसान फरमा दिया। माँ बाप का जिम्मा आसान फरमा दीजिए, माँ बाप का जिम्मा आसान फरमा। अल्लाह हमारे सीनों में दिल की है, पत्थर की सिल नहीं है, बर्दाश्त नहीं कर सकते, थोड़े कमजोर हैं। अल्लाह घरों में सुकून अता फरमा, इंतजार और इश्तिलाब से बचाइए, शिताब और निखार को खत्म फरमाइए, सुकून अता फरमाइए। आज भाई भाई का दुश्मन हो चुका है, औलाद माँ बाप से नफरत करती है, मियाँ बीवी में सख्त नफरतें हैं। अल्लाह इन चीजों को खत्म फरमा दीजिए, मोहब्बतें पैदा फरमा दीजिए, सुकून अता फरमाइए, कमाइयों में बरकत अता फरमाइए, आफियत वाली रोजी अता फरमाइए। मस्जिदों को आबाद रखने की तौफीक अता फरमाइए, कुरान की कसरत से तिलावत करने की तौफीक अता फरमाइए, कसरत से जिक्र की तौफीक अता फरमाइए। कितनी खैर की दुआएं मांगी हैं, मुस्लिमों को अता फरमाई, जितने शुरू से पनाह मांगी है उससे हमारी पूरी उम्मत मुस्लिमों की हिफाजत फरमाई। अल्लाह मस्जिदों की, मरकजों की, मकतबों की, मदरसों की हिफाजत फरमाई, मकतबों की हिफाजत फरमाई।
دینی کام اور کام کرنے والوں کی حفاظت فرمائی، جمعیتوں اور جماعتوں کی اور تنظیموں کی حفاظت فرمائی، اللہ ہمارے یہاں کے ذرے ذرے کی حفاظت فرمائی، اے اللہ اوپر سے نیچے سے آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے حفاظت فرمائی، بہت کمزور ہے، ہمارا کوئی سہارا نہیں ہے، ہمارا کوئی سہارا نہیں ہے، آپ کی حفاظت پر امید کے بیٹھے ہماری حفاظت کرو، آپ ہی نے تو یہ سب کچھ ہے اللہ، فضل سے کیا ہے، آواز رکھی ہے، حفاظت فرمائی، اس کے فیض کو دور دور تک پہنچائی ہے، اس کے مدد کرنے والوں کی اللہ بھرپور مدد فرمائی، اللہ دنیا آخرت کو بہتر بنا دیا، دین دنیا آخرت کو سوار کیجیے، نسلوں کو بہتر بنا دیجیے، اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائی، اٹکے ہوئے کاموں کو اللہ ضروریات کو غیب سے پورا فرمائیے، بہت ہی ضروریات ہیں، انتظام فرمائیے، انتظام فرمائیے، آسانیاں پیدا فرمائیے، رکاوٹوں کو دور فرمائیے، صلی اللہ علیہ خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ. اس وقت بیعت کے کلمات پڑھائے جا رہے ہیں، جو حضرات بیعت کی نیت سے آئے ہیں وہ پڑھ لیں، جو حضرات توبہ کی نیت سے شریک ہونا چاہیں وہ بھی شریک ہو جائیں، ان شاء اللہ اس کے بعد میں نماز کے بعد میں معمولات بتائے جائیں گے. اب اس وقت خطبہ پڑھا جائے گا، اس کو سنیں گے، پھر اس کے بعد میں کلمہ پڑھا جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، ونشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، لا إله إلا الله محمد رسول الله، آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت، آمنت بالله وما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميعا اقرارم باللسان وتصديقم بالقلب، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله، استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه، استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.